गोटिए छोट गाँरे टिनी नामर गोटे पक्षी रहुथिला। टिनी बहुत छोट थिला, किंतु से सबुबेले बड़ स्वप्न देखुथिला। दिने टिनी तार मां को पचारिला, मां, मु केबे उच्च आकाशरे उड़ी पारिबी कि? मां हसी कहिले, निश्चय पारिबु, किंतु तापाई साहस ओ अभ्यास दरकार। परदिन टिनी उड़ीबार चेष्टा कला। प्रथमे से तरे पड़ीगला, पुणी चेष्टा कला, आउ थरे पड़ीगला। तापरे टिनी भाबिला, मु हारिबी नहीं। से प्रतिदिन अभ्यास करिला। किछि दिन परे से आकाशरे सुंदर भावे उड़ीबाकू लागिला। गाँर समस्त पक्षी टिनी को देखि खुशी हेले। टिनी मध्य बुझिला, परिश्रम और साहस थिले कौनसी काम कठिन नुहे।